हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमन शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल स्टडी मटेरियल। तो दोस्तों आज हम करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट 3। तो दोस्तों आज हम ऐसे क्वेश्चन करेंगे कि आप बिना पेन और बिना कॉपी के इसको सॉल्व आउट कर देंगे, वो भी इजीली से। तो दोस्तों करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। यदि हमसे क्या रखा हो, एक वस्तु को 144 रुपये में बेचने पर लाभ प्रतिशत का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के संख्यात्मक मान के बराबर है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करो। वस्तु का क्या ज्ञात करना है? कॉस्ट प्राइस ज्ञात करना है, फाइंड आउट करना है कॉस्ट प्राइस। तो क्या रखा है, जो हमारा एक वस्तु को 144 रुपये में बेचने पर लाभ प्रतिशत मतलब प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू सीपी दे रखा है, मतलब एक लाभ प्रतिशत इक्वल टू क्रय मूल्य दे रखा है, बराबर है क्रय मूल्य के। तो प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू क्या हो गया? सीपी हो गया। तो इसमें हमने ट्रिक देखनी है, जो हमारी न्यूमेरिकल वैल्यू है 144, उसको हम दो टुकड़ों में तोड़ेंगे, दो ऐसे टुकड़ों में तोड़ेंगे जिसको मल्टीप्लाई करने पर 144 आए है और उसको का डिफरेंस कितना है? 10 आए। तो तभी ये हमारी ट्रिक अप्लाई होगी क्वेश्चन पे। तो 144 को दो टुकड़ों में तोड़ा 18 × 8 और दो टुकड़ डिफरेंस कितना आया? 10 का आया। तो ठीक है दोस्तों, तो अगर हमसे प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू सीपी दे रखा हो, तो जो छोटी वैल्यू है 8 उसमें जीरो क्या लगा देंगे? जीरो लगा देंगे, तो हमारे क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। तो इतनी आसान ट्रिक है दोस्तों, इतनी आसान ट्रिक, बहुत आसान ट्रिक है। आप बिना पेन और बिना कॉपी के सॉल्व आउट कर देंगे। अगर हमसे लॉस परसेंट इक्वल टू सीपी दे रखा हो, समझ लीजिए दोस्तों, लॉस परसेंट इक्वल टू सीपी दे रखा हो, तो जो हमारी बड़ी वैल्यू है हम उसमें जीरो लगा देंगे, तो क्या हो जाएगा हमारा? वो हो जाएगा हमारा आंसर। जी हाँ दोस्तों, वो हो जाएगा हमारा आंसर। तो अगला क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। यदि एक वस्तु को लाभ प्रतिशत का संख्यात्मक मान उसके क्रय मूल्य के संख्यात्मक मान के बराबर है और उसका विक्रय मूल्य यदि 39 है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। तो इसमें भी क्या रखा है? प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू सीपी, लाभ प्रतिशत का संख्यात्मक मान क्रय मूल्य के संख्यात्मक मान के बराबर है, इक्वल है। तो प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू क्या होगा? सीपी। तो हम 39 को ऐसे दो टुकड़ों में ब्रेक करेंगे, ऐसे दो टुकड़ों में तोड़ेंगे कि उसका डिफरेंस 10 आए और उसका मल्टीपल कितना आए? 39 आए। ठीक है, तो 13 और इंटू 3, हमारा दो टुकड़े में तोड़ा, 13 × 3 को हमने क्या? 39 और डिफरेंस कितना है? 10 आया। तो प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू सीपी दे रखा है ना, तो छोटी वैल्यू को हम क्या लगा देंगे? जीरो लगा देंगे। तो क्या हो जाएगा? ये हमारा हो जाएगा आंसर। और हमारा लॉस परसेंट इक्वल टू सीपी दे रखा हो, तो हम बड़ी वैल्यू पे क्या लगा देंगे? जीरो लगा देंगे। तो ये क्या हो जाएगा हमारा? ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति किसी वस्तु को 20% लाभ पर बेचता है। अगर उसने इसे 10% कम में खरीदा होता और 18 रुपये कम में बेचा होता, तो 30% का क्या होता? उसको प्रॉफिट होता। तो क्या ज्ञात करना है? क्रय मूल्य ज्ञात करना है, मतलब फाइंड आउट कॉस्ट प्राइस। तो हम कॉस्ट प्राइस हमने फाइंड आउट करना, तो हमने माना हमारा क्रय मूल्य कितना है? 100 हमारा क्या हो गया? कॉस्ट प्राइस। सीपी हो गया 100। 20% लाभ पर बेचता है, किसी वस्तु को 20% लाभ पर बेचता है, तो 100 पे 20% किया तो 120। तो ये हमारा होगा सेलिंग प्राइस। बेचना क्या रखा? तो सेलिंग प्राइस हुआ। 100 पे खरीदा, 120 पे बेच दिया, तो 20 का लाभ हुआ। तो उसने कहा अगर उसने इसे 10% कम में खरीदा होता, तो 100 का 10% कम हुआ 90। कम में खरीदा होता तो 100 का 10% कम 90 हुआ। तो ये हमारा क्या हो गया? न्यू सीपी। खरीदा होता 10% कम में क्या होता? खरीदा होता। तो ये हो गया हमारा न्यू सीपी। बात सही है दोस्तों। तो आगे आगे उसने क्या किया? और 18 रुपये कम में बेचा होता, तो उसे 30% का लाभ होता। तो दोस्तों 90 पे 30% का लाभ किया, 90 पे 30% का लाभ किया। 10 से 10 109 27 30 का लाभ होता तो 27 हुआ। 90 पे 30% 27 हुआ, तो 27 ऐड किया तो 117 हमारा क्या हो गया? नया सीपी हो गया, न्यू सीपी हो गया, नया सेलिंग प्राइस हो गया। तो पहले हमारा सेलिंग प्राइस कितना था? 120। बाद में कितना हो गया? 117 हो गया। तो कितने का लॉस हुआ? 3 का लॉस हुआ। तो माइनस किसको दर्शाता है दोस्तों? लॉस को दर्शाता है। तो 3 ना क्या कर कितने कह रखा है? 18 कह रखा है, 18 रुपये कह रखा है, 18 रुपये कम में बेचा। 3 ना क्या कर 18 कितने मल्टीपल होगा? 6 मल्टीपल होगा। तो जो हमने कॉस्ट प्राइस सीपी मानना था उसको भी कितने मल्टीपल कर देंगे? 6 मल्टीपल कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा 600 रुपये। तो अगला क्वेश्चन करते हैं। एक दुकानदार
किसी वस्तु को 10% लाभ पर बेचता है। अगर उसने इसे 20% कम में खरीदा होता तो और 20 रुपये ज़्यादा में बेचा होता, उसे 40% का लाभ होता। तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो वस्तु का क्या ज्ञात करना है? कॉस्ट प्राइस ज्ञात करना है। तो हमने माना तो सीपी हमारा क्या हो गया? 100 हो गया। तो 10% लाभ पर बेचा तो 100 का 10% लाभ हुआ 110 हुआ। तो ये हमारा हो गया सीपी। तो उसने बाद में कहा अगर उसने इसे 20% कम में खरीदा होता, तो 100 पे 20% कम किया तो 80 हुआ। 100 पे 20% कम 80 हुआ। जाहिर सी बात है दोस्तों, कॉमन बेसिक है दोस्तों ये हमारा। 100 पे 20% कम हुआ तो कितना हुआ? 80 हुआ। और 20 रुपये ज़्यादा में बेचा होता तो उसे 40% का क्या होता? प्रॉफिट होता। तो 80 पे 40%, 80 का 40% होता 32। तो प्रॉफिट होता तो 80 का 40% 32। तो 80 का 40 32 ऐड किया तो हमारा 112 क्या हो गया? नया सेलिंग प्राइस, न्यू सेलिंग प्राइस हो गया। तो दोस्तों पहले हमारा 110 था, बाद में हमारा 112 हुआ। 112 हुआ, कितने का डिफरेंस है? 2 का डिफरेंस आया। तो 2 ने क्या कर 20 का रखा है दोस्तों, 20 का रखा है दोस्तों। तो कितने गुना हो गया? 10 गुना हो गया। तो जो हमने 100 मानना था हमारा कॉस्ट प्राइस है, तो उसको भी कितने मल्टीपल कर देंगे? 10 मल्टीपल। हमारा आंसर आ जाएगा 1000। तो चलिए दोस्तों आज अगला क्वेश्चन करते हैं, हमारा आखिरी क्वेश्चन आज का। यदि चीनी के मूल्य में 25% की कमी होने के कारण एक ग्राहक को 240 रुपये में 2 किलोग्राम चीनी अधिक मिलती है, तो घटा हुआ मूल्य प्रति किलोग्राम कितना है? तो 25% की फ्रैक्शन वैल्यू होगी 1/4। जाहिर सी बात है, फ्रैक्शन वैल्यू 25% की कितनी होती है? 1/4। तो पहले हमारा केस था, पहले हमारा मूल्य कितना था? 4 था। एक की हमें कमी हुई तो 4 था, तीन हुआ। बाद में 4 था पहले, एक की कमी हुई 3 हुआ। क्वांटिटी मतलब मात्रा। इस मात्रा और कॉस्ट में कैसा रिलेशन होता है? उल्टा। मतलब मूल्य और खपत में कैसा रिलेशन होता है? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का रिलेशन होता है। तो मूल्य ज़्यादा तो खपत कम, खपत ज़्यादा तो मूल्य कम। ठीक है दोस्तों, तो हमेशा उल्टा रिलेशन होता। तो अगर हमारा कॉस्ट 4 3 हुआ, 4 था 3 हुआ दूसरे केस में, तो क्वांटिटी इसका उल्टा होगा। पहले केस में कितना होगा? 3 होगा। दूसरे केस में कितना होगा? 4 होगा। तो कितने का अंतर आ गया? 1 का अंतर आ गया। 1 किलोग्राम का अंतर आ गया दोनों में। केस 1 और केस 2 में 1 किलोग्राम का अंतर है, लेकिन के 1 किलोग्राम ना कहकर कितना किलोग्राम का रखा? 2 किलोग्राम का रखा है। कितने मल्टीपल? 2 मल्टीपल। तो उसने क्या रखा है? घटा हुआ मूल्य प्रति किलोग्राम में निकालिए। तो घटा हुआ मूल्य क्या होगा? 4 था, बाद में हुआ 3, तो घटा 3 हुआ ना। 3 हुआ तो हमारा केस 2 में हम निकालेंगे, तो केस 2 में हम कितने की मल्टीप्लाई कर देंगे? 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर 8 किलोग्राम आ जाएगा। 8 किलोग्राम हमारा क्या हो गया? चीनी ली हमने। तो दोस्तों हमने मूल्य बताना है, तो 240 रुपये में 8 किलोग्राम चीनी ली, तो हमारे 1 किलोग्राम कितने रुपए की पड़ी? जाहिर सी बात है, 240 को हम 8 से डिवाइड करेंगे तभी तो 1 किलोग्राम की आई हमारी वैल्यू। मूल्य हमारा 1 किलोग्राम निकालना, तो 1 किलोग्राम की 240 ने 8 से डिवाइड किया तो 1 किलोग्राम की आई। तो 240 से हमने डिवाइड किया तो हमारा आंसर आ गया 30। तो 30 रुपये किलोग्राम की प्रति किलोग्राम हमने चीनी यूज की 30 रुपये की 1 किलो चीनी थी। ठीक है दोस्तों, तो धन्यवाद दोस्तों। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तो धन्यवाद दोस्तों।